यकीन करना मुश्किल है, लेकिन ये नज़ारा पाकिस्तान की मलका कोहसार मरी का है। मूसलाधार बारिश के दौरान पहाड़ों से दर्जनों बरसाती आबशारें और कुदरती चश्मे एक साथ बह निकले। अगर आप मरी की बारिश का वो खूबसूरत रूप देखना चाहते हैं जो कि हर किसी को देखने का मौका नहीं मिलता, और आप नेचर लवर भी हैं, तो फिर ये आज की सारी वीडियो आपके लिए है। और वीडियो देखने के बाद मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि क्या कभी आपने मरी में एक साथ इतनी सारी बरसाती आबशारें और कुदरती चश्मे एक साथ बहते हुए देखे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मीर शकीब। वेलकम टू मरी पाकिस्तान। मैं अब ज़्यादा देर आप में और इन हसीन कुदरती नज़ारों में हायल नहीं रहना चाहता। सिट बैक, रिलैक्स एंड एंजॉय द नेचर। इतने शानदार मौसम में इतनी शानदार ड्राइव के बाद एक प्याली सूप तो बनता है।